अच्छा, क्लास के बाद मुझे पिंग कर देना, यस मैं सर। रिकॉर्डिंग भेज दूंगा। तो ये हो चुका था चैप्टर। जल्दी से ये समरी पॉइंट्स एक बार गो थ्रू कर लेते हैं एंड उसके बाद क्या कहते हैं, एनसीईआरटी क्वेश्चंस। ओके, रेडी? यस सर। दिमाग नहीं आया ना? नो सर। सात्विक है, स्नेहा, यश, ओके। अथर्व और अश्विन भी नहीं है। ऑलराइट, लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन, I mean, sorry, first point that we'll be revising is air around us exert pressure. ठीक है? Why? If someone asks you, अगर कोई पूछ दे क्यों, हालांकि कोई पूछेगा नहीं, इसका आंसर 8th में आप पढ़ते हो, क्योंकि प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया, ये एक फॉर्मूला होता है। ठीक है? और फोर्स, ये जो न्यूमरेटर में देख रहे हो फोर्स, इसका फॉर्मूला होता है मास इनटू एक्सेलरेशन। इसको स्मॉल ए से डिनोट करते हैं, एक्सेलरेशन। और ये जो डिनोमिनेटर में कैपिटल ए देख रहे हो, इसको कहते हैं एरिया। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग जय। सरफेस एरिया जिसके साथ वो फोर्स इंटरैक्ट कर रही है। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, तुम लोग समझ जाओगे, सब होशियार हो। जैसे मैंने पहले भी कहा था, फिर से कहूंगा तुम लोग को कि मास एंड वेट, क्या ये दोनों सेम है? सेम फिजिकल क्वांटिटीज हैं? नो सर। नो। सर मास वेट मास में आता है। वेट मास में आता है, मास वेट में आता है। यस सर वही। वही नहीं, उल्टी चीज है। मास के ऐसा यूनिट्स होते हैं केजी, और वेट के यूनिट्स होते हैं न्यूटन। उसको कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। तो जैसे कोई मुझसे मेरा वेट पूछे, तो मैं ये बोलूंगा, यार मेरा वेट ना 700 न्यूटन है। सर मैंने तो सुना था केजी में बोलते हैं। नहीं, किलोग्राम में मास। तो मेरा मास एक्चुअली है 70 केजी। ओ, आपने 10 से क्यों मल्टीप्लाई किया सर? बिकॉज ये जो वेट, क्योंकि जो वेट होता है वो फोर्स होती है। वेट इज अ फोर्स बाय विच अर्थ अट्रैक्ट्स यू, पुल्स यू टुवर्ड्स इट्स सेंटर। तो उसका फॉर्मूला होता है फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। और अर्थ के केस में ना ये ए की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली 10 होती है। इसलिए आपका जो भी मास है यहाँ पुट करो। जैसे मान लो पल्लव, कितना मास है तुम्हारा? सर 35। 35। तो उसको अर्थ कितने फोर्स से अट्रैक्ट कर रही है अपने सेंटर की तरफ? 35 इंटू 10 विल बी 350 न्यूटन। ठीक है, ये फोर्स से अट्रैक्ट कर रही है अर्थ उसको। सर अगर 48 होगा तो 480 न्यूटन। 480 न्यूटन वो वेट है। तो ये वेट है, और मास किलोग्राम में एक्सप्रेस होता है, याद रखना। तो ये सब क्यों आप सर बता रहे हो एक्स्ट्रा? बिकॉज प्रेशर, फर्स्ट लाइन उन्होंने क्या कही है? एयर एक्सर्ट्स, जल्दी बोलो, प्रेशर। प्रेशर। तो प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया। और अभी अभी आपने फॉर्मूला देखा, फोर्स का फॉर्मूला है m इंटू ए, जहां पे ए की वैल्यू 10 होती है। तो क्या मैं सीधा इसको 10m लिख दूं? फोर्स इज इक्वल टू 10, सॉरी 10m। समझ रहे हो? अरे भैया, फोर्स इज इक्वल टू, ठीक है, आई नो दिस इज ऑफ टॉपिक, बट फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। ए की वैल्यू ना 10 होती है अर्थ में, जुपिटर में और ज्यादा होती है, 25 होती है, क्योंकि वो और बड़ा प्लैनेट है। ठीक है, मर्क्यूरी सर में कम सैटर्न होगी। में भी, सर सैटर्न में भी ज्यादा होगी। पता नहीं, गूगल करना होगा, पता सर चल जाएगा। मून में इसलिए वेट कम दिखाता है ना सर अर्थ से। हाँ, वहां पे 1/6 है यस सर। जितना अर्थ में। अर्थ में है 10, 10 है ना, तो वहां पे 10/6, 10/6 विल बी 5/3। हम्म, अच्छा, ठीक है ठीक है। अब सुनो, अब इधर देखो, एक चीज तुम लोगों को दिखाता हूँ। ये m की जगह क्या पुट करेंगे हम लोग? मास।
मास भैया। Yes, sir. तो इधर देखो, मास ऑफ एटमॉस्फेयर पता है, एटमॉस्फेयर में तो एयर है, ये वैल्यू जरा देखो Yes, sir. कितना केजी है। Sir, बहुत सारा. 5.14 इंटू 10 टू द पावर ऑफ 80. ठीक है। तो ये नंबर्स किस फॉर्म में लिखे हैं, पढ़ चुके एक्सपोनेंट्स चैप्टर में, इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म। स्टैंडर्ड फॉर्म। वेरी गुड। तो इसको जब पुट करोगे ना 5.1 इंटू 10 की पावर 18 को यहाँ पे पुट करोगे मास की जगह, और 10 तो मल्टीप्लाइड है ही। अब जैसे एरिया की बात करें, फॉर एग्जांपल एक लूडो की गोटी ले लेते, छोटी सी क्यूब है ना लूडो की गोटी। यस सर। मान लो लूडो की गोटी सर गुंडगुडो की कोटी तो सर वो होती है के सर, थोड़ी इसके सी कोन शेप। इसके स्ट्रिक्ट क्यूब मान लो, कितने फेस है, 6 फेस है, ठीक है, और 6 के 6 स्क्वायर से बने। तो एक स्क्वायर का तुम एरिया अगर मान लो साइड इनटू साइड 1.5 सेंटीमीटर, तो 1.5 और 1.5, तो इसकी वॉल्यूम, सॉरी वॉल्यूम कह रहा हूँ, इसका एरिया पता कितना निकल जाए, मतलब बाहर का जो एरिया है, पहले एक सर्कल का निकाल, आई मीन सॉरी एक स्क्वायर का निकालो एरिया, जो हो जाएगा तुम्हारा 1.5 इंटू 1.5 विच इज 2.25 सेंटीमीटर स्क्वायर। ऐसे कितने हैं फेसेस, 1 2 3 4 सर 5 6 6, फेसेस। तो इंटू 6 करोगे कितना आएगा, सर मेरे ख्याल से 13.5। ठीक है, एरिया को यहाँ पुट किया। अब जब इसको डिवाइड करोगे ना, एक बहुत बड़ी वैल्यू आएगी, ठीक है। Okay, sir. वो वैल्यू Infinite से भी बड़ी. वो वैल्यू प्रेशर बताएगी कि इस लूडो की डाइस पे पूरा का पूरा एटमॉस्फेयर कितना प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है। इसके 6 के 6 जितने भी वो हैं सरफेसेस एक्सपीरियंस करेंगे क्या, प्रेशर। इतना प्रेशर जो उनको एटमॉस्फेयर से मिला है। यस, ठीक है। ये सारी कैलकुलेशंस फिर आप लोग 8th क्लास में सीखते हो कि प्रेशर कैसे निकालना है, यही फोर्स एरिया वगैरह फॉर्मूलाज आ जाते हैं उसमें, बहुत बेसिक बहुत सिंपल है। तो अब मैं मेन क्वेश्चन पूछता हूँ, ये सारी कहानी सर बताने के अच्छे से पीछे समझ में नहीं आया। मैंने कहा प्रेशर का ये फॉर्मूला होता है दिव्या, फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। और फोर्स का ये फॉर्मूला होता है मास इनटू एक्सेलरेशन। अब एक्सेलरेशन की वैल्यू अर्थ में होती है 10, कितनी होती है अर्थ में 10, तो यहाँ 10 पुट कर दो तो 10 इंटू एम 10। क्या हो जाएगा 10m, 10m यहाँ पे लिख दिया फोर्स की जगह, ठीक। एम क्या है, मास, अभी गूगल किया तो पता चला एटमॉस्फेयर का कितना मास है, इतना। Okay, sir. सर इसको 10 के साथ, 5.14 इंटू 10 हाँ इसको 10 के साथ पावर। मल्टीप्लाई किया, फिर इस पूरी चीज को डिवाइड कर दिया दिव्या किससे, बस एक एग्जाम्पल के तौर पे बताने के लिए हमने लूडो की डाइस ले ली, उसका इतना एरिया है बाहर में, टोटल 6 फेसेस मिलके इतना एरिया बना रहे हैं 13.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। जब इसको कैलकुलेट करोगी ना, इस चीज को जब कैलकुलेट करोगे तो तुम्हें प्रेशर मिल जाएगा, प्रेशर एक्सर्टेड बाय एयर। क्योंकि ये हमने जो मास गूगल किया था किस चीज का किया था, एटमॉस्फेयर, और एटमॉस्फेयर को कौन कंस्टिट्यूट करता है, एयर, एयर वाटर वेपर, और बस एयर वाटर वेपर ही करते हैं। अब Sir, एयर में बहुत सारी चीजें आ जाएंगी, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, अदर गैसेस। हाँ बोलो। sir टेस्ट में आएगा. नहीं, ये टेस्ट में नहीं आएगा, अब जो मैं पूछूंगा वो आ सकता है। समझे है क्या, प्रेशर किसके चलते एग्जर्ट होता है, फोर्स
exerted on area. ठीक है, यस सर। अब यही मैं तुम्हें Sir. पूछना चाहता हूँ कि ये फोर्स एक्सर्ट हुआ क्यों? ये इसलिए एक्सर्ट हुआ, इधर ध्यान से आंखें खोल कर देखो, ड्यू टू मास। अगर मास नहीं होगा ना तो फिर फोर्स एक्सर्ट नहीं होगा। ठीक है, तो एयर, ये जो फर्स्ट पॉइंट इन्होंने कहा है, एयर एक्सर्ट्स प्रेशर, क्यों? बिकॉज एयर हैज मास। बहुत सारी एयर, इतनी सारी जो एटमॉस्फेयर में एयर है, थोड़ा थोड़ा कर करके बहुत सारा मास गैदर कर लेती हैं। और अभी हमने देखा कितना मास है, 5.14 इंटू 10 टू द पावर ऑफ 18 kg। पूरा एटमॉस्फेयर का इतना सारा मास है ड्यू टू एयर प्रेजेंट इन इट, एयर प्लस वाटर वेपर वगैरह वगैरह। ठीक है, नेक्स्ट, air expands on heating and contracts on cooling. This is very simple. I think this is clear. Second point, है ना, ये लिखा भी था हमने अपने उन Yes, sir. पॉइंट्स में। थर्ड, warm air rises up whereas comparatively cooler air tends to sink down. कोई पूछे इसका रीजन क्यों, तो याद रखना, warm air, Lighter. It's lighter in weight, whereas cooler yes, air is heavy in weight. very good. ठीक है, नेक्स्ट, वार्म एयर राइजेस, जैसे जैसे वार्म एयर ऊपर की तरफ जाती है, राइज करती है, कहते हैं प्रेशर एट दैट प्लेस इज रेड्यूस्ड। हमने कहा था लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है, कहाँ पे? एट दैट प्लेस मतलब बताओ, ये मुझे कौन बताएगा किस प्लेस की बात हो रही है? ये जो एयर, गर्म हवा राइज जहाँ कर रही, पे राइज होती है। सर जहाँ से वो राइज होती है। सर लैंड। सर जहाँ से वो राइज होती है। जहां से राइज हो रही मतलब ये रेड स्पॉट्स, ग्रीन स्पॉट्स, या फिर ये स्काई ब्लू वाले स्पॉट्स? कौन से प्लेस की ये Red बात spot. कर रहे हैं? सर रेड स्पॉट। Red spot. साक्षी रेड स्पॉट कह रही, और सर रेड स्पॉट से मैं तब से पल्लव रेड भी, स्पॉट और सर रेड। रेड, सात्विक सर रेड। रेड, सर और पर्पल। सर हेमांक रेड नहीं भैया, हेमांक रेड, क्विजीज पे क्यों होगा? मैसेज पढ़ो ना, सब्जेक्टिव टेस्ट है। पर्पल। मैंने रेड कहा था क्या क्लास में? मैंने क्लास में रेड कहा था क्या? सर आपने रेड ब्लू ग्रीन नहीं किया था पहले। नहीं ठीक है, अब मैंने बनाया, बट क्लास में मैंने क्या कहा था कि एग्जैक्टली कहाँ पे ये लो एयर प्रेशर प्रोड्यूस होता है? मैंने ये नहीं बताया था क्लास में, रेड पे, ब्लू पे, या मतलब किस स्पॉट पे? अरे सब चुप क्यों हो यार, क्या हुआ है? क्लास करने का मन नहीं है तो बताओ, मैं छोड़ दूंगा। आई हैव नो कंपल्शन। नहीं करनी क्लास? नहीं करनी है ना? सर करनी है। मैंने आपने बताया था। फिर अब चुप करनी क्यों है। हो? बताओ किस स्पॉट पे होगा लो प्रेशर, मैंने बताया था कि नहीं क्लास में? ग्रीन स्पॉट पे होगा, स्काई ब्लू स्पॉट पे होगा, या रेड स्पॉट पे? सर रेड। ये मैंने बताया था क्लास में। वो से आपने रेड ब्लू ग्रीन डालना नहीं बताया। कहाँ से कहाँ मूव कर रही है एयर, बताओ। सर नीचे से ऊपर। मतलब रेड टू ग्रीन, ठीक। यस और सर। चीजें किस प्रेशर से किस प्रेशर में मूव करती हैं, लो टू हाई या हाई टू लो? High to low. हाई टू। अब गेस करो कहाँ होगा लो प्रेशर? सर ग्रीन। तो फिर रेड क्यों बोल रहे हो, किस खुशी में बोल रहे हो? याद रहेगा लो प्रेशर कहाँ है जब वार्म एयर राइज करती है? ग्रीन। ग्रीन वाले मतलब सर ऊपर से ऊपर नीचे। वाले, ऊपर से नीचे। भैया देखो इसको, पूरी कहानी खत्म हो गई, बोल रहे हैं सीता मैया कौन है? लो प्रेशर भैया ऊपर की तरफ है, जिस तरफ बढ़ रही है गर्म हवा, लो प्रेशर की तरफ खींची चली जा रही है। हाई टू लो मूव करती हैं चीजें, लेकिन जब ठंडी हवा, कूलर एयर
क्या करती है? सिंक करती है, ठीक है। हमने अभी ऊपर वाले एग्जांपल में कंडेंस देखा, करती। ऊपर वाले एग्जांपल में देखा क्योंकि कूलर एयर हेवियर इन वेट होती है, तो उसको नीचे जब पुश करता है कौन? एटमॉस्फेयर यस करता सर। है। एटमॉस्फेयर कह लो या फिर कह लो ड्यू टू इट्स हाई डेंसिटी या फिर मोर वेट, तो जब ये ऊपर से नीचे आती हैं तो ये लो प्रेशर कहाँ क्रिएट करेंगी? ये नीचे की तरफ करेंगे लो प्रेशर क्रिएट, क्योंकि हाई से लो, ऊपर से नीचे आ रही हैं कोल्डर एयर, ठीक है। यस सर। ठीक, अब यहाँ देखो, ओके सर। ये गर्म हवा ऊपर गई तो ये वाला स्पेस खाली हो गया नीचे वाला, तो इसको रिप्लेस करने देखो क्या कौन आते हैं? कूलर एयर मूव्स टू दैट प्लेस। कूलर एयर सराउंडिंग से आ जाती है इसे फिल करने। नेक्स्ट, मूविंग एयर इज कॉल्ड विंड। आई होप दिस इज वेरी मच क्लियर, विंड की डेफिनेशन, 5th पॉइंट। यस सर। Next, uneven heating of earth is the main cause of wind movement. Yes, और ये uneven heating is due to half portion of the earth experiencing day and the other half experiencing night. नाइट। Also this uneven heating, also और एक reason क्या uneven heating का? Different heat capacity, different heat capacity of land and water. कौन जल्दी गर्म हो जाती है? सर लैंड, और जल्दी ठंडी भी हो जाती है, लैंड। लेकिन थोड़ा टाइम कौन लेती है गर्म होने में? सी। वाटर, What? सर सी। वाटर। ठीक है, वाटर। और कौन टाइम लेता है ठंडे होने में भी? वाटर। सर सी। वाटर। मेरे भैया वाटर, वाटर से बना है सी। नेक्स्ट, तो सब विंड्स। वाटर को सर सी तो उसका निर्माण है ना सर उसमें। सी, बहुत बड़े कलेक्शन ऑफ वाटर को सी कहते हैं। तो सी हुआ। सी बड़ा या ओशन बड़ा, बताओ। सर ओशन। सर Ocean. ओशियन। अब सी किससे बना है? सर वाटर रिवर्स, से। वाटर से। बहुत सारे रिवर्स आए, सब विक्टोर। यस सर। ठीक है। अब रिवर्स कहाँ से आए? सब विक्टोर से। वाटर से। ग्लेशियर, रेनफॉल, वाटर। सर रिवर एक evaporation रनिंग condense। वाटर है। क्या इवेपोरेशन, कंडेंसेशन, कुछ भी रैंडम चीजें बोल रहे हो। रिवर एक रनिंग फ्लो ऑफ वाटर है। सर जब पहाड़ों के ऊपर ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं वो हाँ, नीचे गिरती है। ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं, और अगर रास्ते में उसको बारिश भी मिल गई तो रेन वाटर भी तो उसको कंट्रीब्यूट करेगा। ये सर तो उसका प्रेशर और बढ़ जाए। तो क्या हुए सोर्स रिवर्स के? ग्लेशियर्स और रेन वाटर हुए सोर्स। अब रेन वाटर किससे बना है? सर वाटर से बना है। ग्लेशियर किससे बना है? वो भी सॉलिडिफाइड वाटर है। What? नेक्स्ट, हाई स्पीड विंड्स एंड एयर प्रेशर डिफरेंस कैन कॉज साइक्लोन्स। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनो। कह रहे हाई स्पीड विंड्स। विंड का सिर्फ मतलब अपने आप में क्या था? मूविंग एयर। लेकिन अब विंड भी अगर हाई, हाँ, अगर विंड भी हाई स्पीड से चले, एंड दूसरी कंडीशन क्या? एयर प्रेशर डिफरेंस, ये दोनों मिलकर साइक्लोन की कंडीशन को जन्म देंगे, ठीक है। नेक्स्ट, इट हैज बिकम इजियर टू मॉनिटर साइक्लोन्स विद द हेल्प ऑफ, जो एडवांसमेंट इन टेक्नोलॉजी हुई है, लाइक सैटेलाइट्स एंड रेडार्स। ओके सर। Advancements in field of science and technology like satellites and radars, they are the, I mean, they are helping us to monitor cyclones more easier than before. Second last, self help is the best help. जब भी कोई कैलेमिटी आए, कैलेमिटी का मतलब क्या है? विपदा। विपदा, नेचुरल कैलामिटी, अर्थक्वेक है, सुनामी है, साइक्लोन है, ठीक है। तो डिजास्टर थोड़ा अलग वर्ड है, कैलामिटी ठीक है, थोड़ा बहुत सिमिलर है, बट जब भी डिजास्टर, नेचुरल डिजास्टर या कैलामिटी आए तो कहते हैं सबसे बेस्ट हेल्प कौन सी है? सेल्फ हेल्प। तो इट्स ऑलवेज एडवाइजेबल टू प्लान इन एडवांस, पहले से प्लान करके, एंड बी रेडी
विद डिफेंस अगेंस्ट। और ये पहले से एडवांस प्लानिंग में हेल्प कौन करता है? गवर्नमेंट। कैसे? रेडियो, टेलीविजन, न्यूज़पेपर में ब्रॉडकास्ट कर देता है 5-6 दिन पहले कि देखो इस जगह में साइक्लोन आने की संभावना बहुत चांसेस है, सो गेट रेडी in case you have to flee the area. Next, following flow chart will help you understand the phenomena that leads to the formation of clouds and falling of rain and creation of storms and cyclones. Let's see कौन सा flow chart है। पहले किस पे focus? Formation of clouds। देखो first क्या है? Difference of temperature between two regions। चलो एक लैंड रीजन ले लेते हैं और एक सी रीजन। सर किस टाइम में? डे टाइम में ले लेते हैं। तो फिर ड्यूरिंग डे टाइम, कौन ज़्यादा हीट रिसीव करेगा? आई मीन सॉरी, हीट तो दोनों इक्वली अमाउंट में रिसीव करेंगे। कौन सा रीजन ज़्यादा हीट अप हो जाएगा, लैंड या वाटर? लैंड। वाई? Why land will get more heated? Because बताओ अर्शविन, अभी आए हो, लेट आए हो क्लास में। बोलो सात्विक, क्या हो आज, बैटरी क्यों डाउन है तुम्हारी? सर सी ब्रीज के तो थे। पल्लव पार्टिसिपेट करो। हेमांग क्या हुआ, तुम भी चुपचाप बैठे हो? पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है मुझे बता दो। मैं भी बिना मतलब के क्लास में ऐसे नहीं आता हूँ क्लास में। अगर किसी को इंटरेस्ट नहीं है तो इवन आई एम नॉट इक्वली इंटरेस्टेड। हाँ बोलो बोलो साक्षी, क्या बोल रही हो? Sir, the land will absorb more the sunlight वाई? than compared to water. क्यों? वही तो रीजन पूछ रहा हूँ। तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है? सात्विक, पल्लव, जय, अर्शविन, हेमांक, आवाज आ रही है तुम्हें? साक्षी, दिव्या? Yes, sir. यस सर। यस सर। यस। तो माइक ऑन करो, बोलो क्या प्रॉब्लम क्या है? हेमांक बताओ। पल्लव, सात्विक, यस सर। क्या हुआ, कहाँ पे हो तुम लोग? क्लास में प्रेजेंट हो कि नहीं है बताओ। बोलो। यस सर। So mic is not working, that's why I'm typing. माइक कैसे वर्क नहीं कर रहा ये मुझे बताओ। ये तो आज तक बहुत ही गंभीर समस्या है। जूम में माइक नहीं वर्क कर रहा है। Why will land receive more heat during the daytime? It's a good conductor. Oh no. That is a good conductor of heat. लैंड, वाटर, एयर ये उतने गुड कंडक्टर्स नहीं हैं। हाँ बिकॉज आपको ये बोलनी हीट कैपेसिटी ज्यादा है। किसकी? हीट कैपेसिटी। हीट कैपेसिटी वर्ड यूज हुआ है कि नहीं पहले ये बताओ। नो सर। इतनी बार मैंने क्लास में बोला है। तो हीट कैपेसिटी से वो होती है ना एक लिमिट जहाँ तक हीट अब्जॉर्ब हो सकती है। जहाँ तक हीट अब्जॉर्ब हो सकती है। हाँ हीट अब्जॉर्ब हो सकती है। ओके सर। तो हीट कैपेसिटी किसकी ज्यादा है? तो लैंड की। लैंड। मैंने तो सुना था वाटर की होती है, क्योंकि उसको एक बार ज्यादा कर लो गर्म तो जल्दी ठंडा नहीं होता है। आई मीन गर्म करना भी शुरू करो तो जल्दी गर्म नहीं होता है।
आस्ते आस्ते उसका टेम्परेचर बढ़ता है। लेकिन एक बार गर्म हो गया, अब तुम चाहोगे वो जल्दी ठंडा हो जाए, वो फिर जल्दी बात ठंडा। नहीं होगा जल्दी ठंडा। तो हीट कैपेसिटी किसकी ज्यादा होती है, हमें ये पता चलता है water. सर वाटर की। हाँ, जब वो बहुत जल्दी गर्म और बहुत जल्दी ठंडा ना हो, उसकी हीट कैपेसिटी ज्यादा होती है। किसी चीज जिसकी जो बहुत जल्दी गर्म है बहुत जल्दी ठंडी हो जाए, उसकी हीट कैपेसिटी कम है। सर ठीक है, जैसे लैंड की कम है। जैसे लैंड। तो ये गर्म जल्दी क्यों हो रही है, क्योंकि इसकी हीट कैपेसिटी कम है। और डे टाइम में तो यहाँ की हवा, कहाँ की, लैंड के सरफेस के ऊपर की हवा ऊपर राइज कर जाएगी, तो इसको कूलर एयर रिप्लेस करने कहाँ से आएगी, So water से. वाटर से। इसको क्या बोलते हैं, लैंड ब्रीज या सी ब्रीज? Sea breeze. Sea breeze. श्योर? यस सर, सी ब्रीज Yes, sir. ड्यूरिंग So डे sea breeze. हम्म So sea breeze during daytime and land breeze during night सर नाइट time. टाइम। इसको कन्वेक्शनल करंट नहीं कहते हैं? Yes, sir. तो कन्वेक्शनल एयर जो हवा में सेट हो गई, इसके चलते वार्म एयर राइजेस। वार्म एयर किसके ऊपर, लैंड सरफेस के ऊपर की वार्म एयर राइज हो गई, क्रिएटिंग अ लो प्रेशर। फिर कूल एयर कन्वर्जेस टू द लो प्रेशर, ठंडी हवा उसको डिस्प्लेस करने आती है। फिर कहते हैं वार्म एयर राइजेस, जब वो राइज कर रही है ना वार्म एयर ऊपर, तो जैसे जैसे वो ऊपर जा रही है, why does it becomes cool, I mean why does it become cool? So because the atmosphere is cold at a higher altitude. देखो एक चीज याद रखना, एयर इज एन इंसुलेटर ऑफ हीट। एयर उतनी अच्छे से हीट नहीं कंडक्ट करती है। एयर यहाँ पे तुम्हें क्यों लगता है, यहाँ की एयर क्यों जल्दी गर्म हुई, क्योंकि इसको लैंड की कांस्टेंट हीट उस जगह की एयर को वार्म करके राइज कर रही है। आई मीन वार्म हो गई, खुद ब खुद राइज कर जाएगी। तो यहाँ पे लैंड सरफेस जो कि एक सोर्स है किसका, हीट का, ठीक है। उसके विसिनिटी में जो भी एयर है दैट्स गेटिंग हीटेड अप एंड दैट्स राइजिंग एज दैट वार्म एयर राइजेस अबव। ओके, व्हाट हैपेंस, एयर एक इंसुलेटर है हीट की, तो atmosphere at higher altitudes there's not much any agent that is going to further उस वार्म एयर को और जो गर्म करे, नहीं। वो जैसे जैसे ऊपर जाएगी वो अपनी हीट को लूज करते जाएगी। किसे लूज करेगी बताओ, Heat. Heat. अपनी हीट को वो किस में लूज करेगी, टू So द, environment. हाँ, टू द सराउंडिंग एटमॉस्फेयर। क्योंकि एयर एक इंसुलेटर है, वो उसको और हीट नहीं करेगी, उसके आसपास की जो एयर है वो उसकी हीट स्टील कर लेगी बेसिकली। तो जब वो उसकी हीट कम हो गई तो वो कूल होनी शुरू हो गई ना एज इट इज राइजिंग। दैट्स व्हाई दे आर सेइंग वार्म एयर राइजेस अबव कूल्स एंड द वाटर वेपर कंडेंसेस टू फॉर्म क्लाउड। तो हम सबको पता है जब भी इवेपोरेशन से कंडेंसेशन होती है तो टेम्परेचर कम हो जाता है Yes, sir. एंड क्लाउड्स इसी तरह फॉर्म होते हैं। फिर उसी तरह फिर बिगर वाटर ड्रॉप्स इन द क्लाउड फॉल टू द ग्राउंड। आस्ते आस्ते जब उन क्लाउड्स में अमाउंट ऑफ वाटर बढ़ता जाता है इतना कि अब वो कंटेन नहीं कर सकते हैं उन हेवी ड्रॉपलेट्स को, देन दे फॉल ऑन द ग्राउंड इन द फॉर्म ऑफ रेन, हेल एंड स्नो। डिपेंड करता है क्लाइमेटिक रीजन, रेन वहाँ पे होगी ट्रॉपिकल, हेल कहाँ पे होगी टेम्परेट, या थोड़ा ऊपर जाओ फ्रिजिड के आस पास। सर मॉडरेट। हाँ, और स्नो कहाँ पे होगी, सर फ्रिजिड। फ्रिजिड जोन्स में, वहाँ रेन नहीं बरसती, वहाँ पे स्नो बरसती है। सो दीज आर ऑल एग्जाम्पल्स ऑफ प्रेसिपिटेशन। सर साइक्लोन के कभी प्रेशर ऑफ विंड प्लस रेनफॉल के साथ होता है? हाँ, फिर उसके बाद फॉलिंग वाटर ड्रॉपलेट्स, फिर जो ड्रॉपलेट्स नीचे गिरते हैं और नीचे से ऊपर जो गर्म हवा आ रही है,
ये मोर विगरसली क्या प्रोड्यूस करते हैं? थंडरस्टॉर्म। ये पॉइंट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। यहाँ से एक चेन रिएक्शन शुरू होता है, थंडरस्टॉर्म क्रिएट होता है। कब? जब the water droplets which are falling towards the ground meet, किससे? Meet the rising warm air. When they meet, there's a vigorous, they vigorously move to produce thunderstorm. Thunder मतलब गरजाहट, ठीक है? लाइटनिंग से मत कंफ्यूज करना। थंडर मतलब वो गरजते हैं ना बादल, तो उस गरजाहट को थंडर कहते हैं। थंडर और स्टॉर्म, स्टॉर्म मतलब हाई स्पीड विंड। फिर कहते हैं अंडर सर्टन वेदर कंडीशंस स्टॉर्म्स में डेवलप इनटू साइक्लोन्स। फिर ये जो स्टॉर्म्स क्रिएट हुए, ये फर्दर किस में डेवलप हो जाते हैं? साइक्लोन्स, अंडर सर्टन कंडीशंस। एंड व्हाट आर दोस कंडीशंस? सिंपल, व्हेन दिस अबव, जिसको मैंने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंडीशन कहा है, ये अपने आप में ऐसे समझ लो, when this condition becomes cyclical in nature, अपने आप को इतना सपोर्ट कर रही है कि एक्सपोनेंशियली ये कंडीशन बढ़ जाती है, then this thunderstorm leads to cyclones। ठीक है, ओके। फर्स्ट क्वेश्चन बताओ, बहुत सिंपल है। fill in the missing। wind is wind is moving here। next, The warm winds are generated due to uneven Uneven. very good Even heating of earth. Uneven. good सर थर्ड वाले का मैं बताऊं? बताओ। सर एक फर्स्ट का वार्म एयर है और सेकंड का कोल्ड एयर है। कह रहे नियर द अर्थ सरफेस वार्म एयर rises वार्म एयर up। राइजेस good, अप, वेयर इज द कोल्ड एयर? where is the cold air comes down। डी कौन Comes बताएगा? down. The Sakshi. बताओ साक्षी। Air moves from region Sir, of means high sir, air higher pressure pressure to to lower the region pressure. of low lower pressure. pressure। Sir, higher to lower. good। suggest two methods to find out wind direction at a given place। दो मेथड विदाउट यूजिंग इंस्ट्रूमेंट। वैसे बाय द वे विंड की डायरेक्शन को कौन मेजर करता है? हमने पढ़ा था, सर मेटेरोलॉजिस्ट। इंस्ट्रूमेंट। So उसका एनीमोमीटर। एनीमोमीटर सर, एनीमोमीटर। मीटर। तो कह रहे हैं एनी टू मेथड्स जो आप सोच पा रहे हो कि विंड की डायरेक्शन एक गिवन प्लेस पे हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। सर बाय द एनीमोमीटर। नहीं, एनीमोमीटर को Sir, छोड़कर। I know one. हाँ बोलो साक्षी। So when we are riding a bicycle, the direction in which it is like it is little difficult to ride the bicycle, so that is the difficult to ride in the direction opposite to the So मैं बताऊं? sorry direction, हाँ, opposite to the flow of wind and easier to in the direction along the wind। So और एक सिंपल है, वो रेत गिरा के देखो ना, रेत। So मैं वही बोलने वाला था। अच्छा पक्का? So मैं रेत पे ग्रास बोलने वाला था। अच्छा ग्रास। कोई भी लाइटर सब्सटेंस को जब ऊपर से नीचे गिराओगे तो वो विंड की सर डायरेक्शन वो विंड की डायरेक्शन में उड़ जाएगा। आप Dry leaves also that is yes, released in the dry air. leaves, sand particles, if you release them from certain height, the lighter particles will blow or The direction of the wind. or fall in a direction towards the direction of Of the wind. wind। एक हुआ, और एक सोचो जरा। ड्राई लीव्स भी अच्छा यहाँ काम करेंगे, और एनीमोमीटर भूल जाओ उसके अलावा। बताओ और कोई तरीका?
सर वाटर गिरा कर देख सकते हो। वाटर थोड़ा हैवी पार्टिकल है कंपेयर टू ड्राई लीव्स। सर हम थिंक खुद को गिरा के देख सकते हैं। ठीक है, लड़कियों के केस में आसान है। अगर वो अपने बाल थोड़ा आगे कर ले तो उनके बाल थोड़े लहराएंगे हवा में तो उनको पता चल जाएगा अच्छा ये डायरेक्शन है। आई एम जस्ट किडिंग, आई मीन्स लड़के हुए तो फिर वो क्या करेंगे? सर अपना हाथ। तुम्हारा हाथ बहुत हैवी है। सर हम नहीं सर, ऊपर अपने गिराएंगे। सर So जहाँ while से भी playing वेट फ्लो हो रही होगी सर, badminton, वो the ऐसे shuttlecock एक मिनट, also. सर साक्षी क्या बोल पेपर रहे का हो? पीस गिरा देंगे, हम पेपर का पीस गिरा देंगे। ठीक है, पेपर, So पीसेस ऑफ while पेपर। playing the badminton, the shuttlecock also like. ठीक है, एट अ गिवन प्लेस तुम कॉर्क लेकर जाओगे, क्या चीजें अवेलेबल सर होंगी? ड्राई सर लीव्स मिल रैकेट जाएंगे से आसान से। मारना पड़ेगा, सर रैकेट से मारना पड़ेगा पहले। मेरे भाई वो नहीं फिजिबल नहीं है, वो सर कुछ जहाँ और पे सोच। हमारे कपड़े जाएंगे। तुम सोच नहीं पा रहे हो, चलो लेट्स मूव ऑन। मैं चाह रहा था कि तुम लोग एक बहुत इजियर वे बताओ, डिपेंडिंग ऑन अवेलेबल रिसोर्स, कहीं पे भी जाओ कि वो आसानी से मिल जाए, जैसे ड्राई लीव्स या फिर सैंड, मोस्ट लाइकली तुम्हें मिल सर जाएंगे। ग्रास, सर ग्रास। बाइसाइकिल को भी छोड़ दो अगर, एनिमोमीटर नहीं। तो हमने बोला था ठीक तो है, ये ड्राई ग्रास, ड्राई ग्रास, गुड। और सर और ड्राई प्लेट, सर पेपर प्लेट जो आती है सर, पेपर प्लेट। मैं क्या गारंटी वहाँ पे पेपर प्लेट मिल जाएगी तुम्हें तो हम जहाँ खाना पे जाओगे? ले जाके सर ले जा रहे होगे सर हमें। लीव्स? सर नोटबुक। सर ट्री, लीव्स किसने कहा? सर ट्री, सर लीव्स ऑफ द ट्री। अच्छा, सात्विक माइक काम कर रहा है तुम्हारा। सर नोटबुक। अब सर ट्री, सर ट्री, सर ट्री जिस डायरेक्शन में उड़ेगा। ट्री के लीव्स एग्जैक्टली, थोड़ा क्लियरली बोलो। लुक एट ट्रीज अराउंड यू, इन सर लुक एट बुशेस। उनके, हाँ बुशेस, ट्रीज, उनके जो ब्रांचेस हैं, आपको क्लियर आइडिया हो जाएगा गाइस देख के कि विंड की डायरेक्शन ये है। नहीं नहीं सर मुझे नहीं पता चलेगा, कम ऑन। ठीक है, यू कैन ऐड दिस सेकंड मेथड, look at the bushes or branches of the ओके trees, सर। the lighter branches, I'm not talking about the heavier branches. So you'll get an idea as to what the direction of air flowing in that particular location is. Next, state two experiences that made you think that air exerts pressure other than those in the given text. Book के अलावा छोड़, I mean उसके examples के अलावा, और आपको कहाँ लगा कि air pressure exert करती है? सर एक छोटे बच्चे को खींच के ले गई थी। तो So भूत when we खींच के blow लेके चली balloons, जाएगी। क्या कह रही हो साक्षी? sir, I'm saying that when we fill air in balloon, so it become tight, and if we try to fill more air in it, so it will burst. So this shows that air exert pressure. Yes, good, very good. If we fill air within a balloon beyond its तो हमें बलून का सिंबल। capacity, नहीं तो इससे पता चला ना, the air that we are filling is exerting pressure in its inner boundary. That's why it has been taken, I mean that's why it has taken a certain shape, because you're not allowing the air to escape. You have, let's say, tied the end through which you blew the air in. ठीक है, गुड। और एक एक्सपीरियंस बताओ, बलून वाला बहुत सही एग्जाम्पल है। लिख लो इस चीज को, इस चीज को लिख लो, नहीं तो भूल जाओगे। क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। अ फिल्ड बलून displays the fact that air inside it exerts pressure.
and if more air beyond its, वो कौन से लिमिट के बियॉन्ड जब वो फट जाएगा, क्या कैसे कहोगे उसे? एंड इफ मोर एयर बियॉन्ड इट्स Capacity. Sir, over here. burst. The capacity. ठीक है, Sir, बियॉन्ड over इट्स, ठीक है, The capacity. full capacity is filled, then it may burst. ठीक है, तो ये इनफ है शो करने के लिए कि एयर एक्सर्ट करती प्रेशर। और एक सिचुएशन क्या होगी? So right now I saw one more example हम्म, that wind causes curtain or door moving in the direction of wind. वेरी गुड। ये सेकंड का दे रही हूँ ना आंसर? Yes, sir. One more is yeah. नहीं नहीं, थर्ड का या सेकंड का? So third का. थर्ड का, अच्छा, विंड एक्सर्ट्स प्रेशर, हाँ हाँ ठीक है, गुड। एक, हाँ, गुड गुड, रूम में पंखा चल रहा है एंड उस पंखे के चलते जो, Sir, cyclone आ गया. पल्लव, Sir, उस curtain पंखे उड़ के रहा है. चलते, पहले समझो, उस पंखे के चलते रूम में प्रेजेंट एयर विंड में कन्वर्ट हो गई क्योंकि विंड इज मूविंग एयर। फिर वो विंड स्ट्राइक कर रही है कर्टन से एंड द कर्टन इज, क्या कहोगे उसे, मूविंग नहीं, Sir, flying. कर्टन इज, not getting the right word. कर्टन ऐसे से होते रहता है, उस वर्ब को क्या बोलोगे? ड्यू टू द विंड caused by fan. सोचो, उस वर्ब को क्या बोलोगे? हल्का हल्का ऐसे मूव करता रहता है। इंग्लिश के वर्ड्स का अकाल छा गया, नहीं? व्हाट वुड यू से? Move with the direction of wind. मूव इन द डायरेक्शन ऑफ विंड। मैं एक वर्ड सोच रहा था, सात्विक क्या बोल रहे थे? सात्विक कुछ बोल रहे थे? तो आगे पीछे करो तो ऑसिलेशन होगा. टू एंड फ्रो। Yes, sir. चलो बोल सकते हैं, गुड, लेकिन टू एंड फ्रो एक्चुअली में होता नहीं है। चलो लिख लो फिर, I'll think of this through कि which one word can replace this, action of the curtain which is moving under the influence of wind. Movement of curtains. The continuous movement. Not exactly, yeah, they are continuously moving, but जैसे तुमने continuous movement कहा, दो words हो गए। क्या तुम एक word सोच पा रहे हो पल्लव जो इस continuous movement को अपने अंदर डिस्प्ले कर पा रहे हो? Can you come up with one word? If yes, let me know. So लिख लो अभी, movement of curtains due to wind flowing in a room due to fan. Okay. Flapping. फ्लैपिंग भी यार पीरियोडिक है ना मूवमेंट। पीरियोडिक मतलब हमें पता है कि वो, हम सर्टेनली बोल सकते हैं कि इतने समय के बाद वो वापस आएगा। No, sir. हाँ, फ्लैपिंग ऑफ बर्ड्स इज प्रेडिक्टेबल। सर दूसरी चीजों की भी फ्लैपिंग होती है। लेकिन तुम इस मूवमेंट का
को प्रेडिक्ट नहीं कर पाओगे पल्लव एग्जैक्टली कब पीछे जाएगा कर्टन और कितना पीछे जाएगा और कब So आगे आएगा. something which is not predicted. चलो एस रैंडम मूवमेंट, लेकिन वो भी 2 वर्ड्स हो गए. तुम भी उसी मतलब पजल में फंस रहे हो ना पल्लव. मैंने बार बार कहा है कि एक वर्ड सोचना है. चलो कोई नहीं, लिख लिया. ये बताओ A and B. Yes, sir. Okay, next. You want to buy a house. Would you like to buy a house having windows but no ventilators? Oh, Sir, ventilators मतलब? रोशनदान. अब रोशनदान क्या है? किसी को पता है रोशनदान क्या है? No, sir. दान जो रोशन हो जाता है. हे Sir, भगवान. famous दान. सर रोशन जिसका नाम दान है. तुम लोग भी ना यार कसम से इतनी बेसिक चीजें. हाँ, आजकल बिल्डिंग्स के रूम में कहाँ वेंटिलेटर्स होते हैं. ये सही देखो पता है. वेंटिलेटर्स, ये देखो तो ये पता है. ये सर ये तो वेंटिलेटर्स. ज्यादातर अब ये उसमें खिड़कियां नहीं है, ये वेंटिलेटर्स है. ठीक है, ये सर देखो यहाँ से कूद के कोई भी आ सकता है. ये वेंटिलेटर्स है. वेंटिलेटर्स क्या बनवाई है सात्विक? ये बनवाई जाती है क्योंकि एयर की मूवमेंट इन एंड आउट ऑफ अ रूम हो, ताकि पता है हम्म सर, इससे कोई फिट हो पाएगा? नहीं, छोटे होते हैं वेंटिलेटर साइज में. ठीक है, दे कीप अ रूम वेंटिलेटेड. वेंटिलेटेड मतलब एक कॉन्टिन्यूस मूवमेंट बनी रहे हवा की. नहीं तो पता चला जिस रूम में तुम आ रहे हो, जा रहे हो, सो रहे हो, फिर बस जब सोने आ रहे हो तो रूम खोल रहे हो, जब जा रहे हो फिर बंद कर रहे हो. ऐसे 1 साल तक चलता रहा. पता क्या होगा उस रूम में? पूरा का पूरा तुम्हारा कार्बन डाइऑक्साइड वहीं जमा हो जाएगा, बिकॉज यू नॉट वेंटिलेटिंग योर रूम. दैट कैन सीरियसली कॉज डिजीनेस. सब विंडोज खुला छोड़ देंगे. मान लो विंडोज भी नहीं कोई खोल रहा है आलस के चक्कर में, तब ऑफ कोर्स विंडोज इसलिए प्रोवाइड की जाती है वेंटिलेशन के लिए. तब हादसे होने वाले हैं. तो बताओ, you want to buy a house, would you like to buy a house having windows but no ventilators? यस सर. अच्छा, क्योंकि I think it is not a very good idea. सर वो इतनी छोटे से ज्यादा कुछ जा भी नहीं पाएगा. विंडोज इतनी बड़ी होती है. It is not a good idea. why? क्योंकि विंडोज भी तो वेंटिलेशन का काम करती हैं, विंडोज भी करती हैं. सर एयर आउट एयर सर तो दो सर उसका फायदा क्या जब विंडोज है. इसका है फायदा. ये No, जैसे sir. रूम है ना. विंडोज से अंदर आएगी, वेंटिलेटर से बाहर निकलेगी. हाँ, वाह. वेंटिलेटर्स हमेशा पता कहाँ बने रहते हैं? ये देखो यहाँ, ये ग्रीन स्पॉट जो मैंने बनाया ऊपर. वेंटिलेटर से हमेशा कैसी एयर एस्केप होती है? वार्म एयर या कोल्ड एयर? सर वार्म. वार्म एयर. Warm air. तो वार्म एयर को बाहर एस्केप इजीली उसको पाथ देने के लिए वेंटिलेटर्स सर शुड वैसे बी. तो बिल्डिंग में होती भी नहीं है. क्या तब बिल्डिंग से होती भी नहीं वेंटिलेटर्स. मेरे भाई, तुम जो एक्सहेल कर रहे हो ना, दैट्स अ वार्म एयर. उसकी टेंडेंसी ऊपर जाने की होती है. नो सर. क्या नो सर? सर वो यहाँ पे वेंटिलेटर सही नहीं. पंखा चला के खिड़कियां खोल लेते हो ना, दरवाजे भी खोल लेते हो, बस हो जाता है काम. वेंटिलेटर्स की जरूरत ही नहीं. बट स्टिल इट्स अ पुअर वेंटिलेटेड डिजाइन. देयर शुड बी अ वेंटिलेटर. दैट व्हाट इट इज अबाउट. बिकॉज वेंटिलेटर्स होंगे तो they will allow the warm air to easily escape and colder air to come through the windows. खुद ब खुद आ जाएंगे colder air window तो से. सर्दियों में तो बहुत बुरा हाल हो जाएगा. सर्दियों में हर सीजन में बुरा हाल होगा, because the room is not getting ventilated. ठंडी हवा आएगी. ओ भाई, इतना भी बुरा हाल नहीं होगा 5 मिनट के लिए अगर खोल लोगे तो. तुम बैन करवाना चाहते हो क्या वेंटिलेटर्स का डिजाइन? समय को बिल्कुल पसंद नहीं आया तो वो सब मूड खराब कर दिया. चलो लिख देना, वेंटिलेटर्स का यूज है. वेंटिलेटर्स का यूज है टू अलाउ वार्म एयर टू एस्केप. ठीक है,
ताकि कोल्डर एयर कहाँ से आ सके, विंडो से, ठीक है। अगर वेंटिलेटर्स नहीं होंगे तो वार्म एयर पास कर सकेगी बाहर। पल्लव की नजरों से हाँ सर मैं पंखे चला दूंगा, बट आम जनता की नजर से ना। It will go through the wall. थ्रू द वॉल कैसे करेगी? सब मैं दीवार में छेद कर डालूंगा, सब वो ज्यादा बेटर काम कर लेगा। हाँ, तो उस दीवार के ऊपर वाले हिस्से में छेद कराना ही उसको वेंटिलेटर कहते हैं। नो सर, वो खुद अपने आप में वेंटिलेटर है। सब मैं खुद ही कर लूंगा। किया ना होल, मतलब बेसिकली home वही तो है ventilator बना रहे वेंटिलेटर, हैं। वही तो है वेंटिलेटर। सर सब home मेरे based विंडोज ही ventilator। सही है। तो विंडोज ऊपर बनाना छत के, आई मीन छत कह रहा हूँ, दीवार के ऊपर वाले पोर्शन में। चलो नेक्स्ट, एक्सप्लेन व्हाई होल्स आर मेड इन हैंगिंग बैनर्स एंड होर्डिंग्स। सर ऊपर वाले से बात करता हूँ गाइस, सर बिकॉज इट इज वेंटिलेटर्स तो बिकॉज क्या? सर बिकॉज नथिंग। सपोज ये एक हैंगिंग बोर्ड है, सर बड़ा सा टेबल है। टेबल नहीं, अभी वो बना रहा हूँ बड़ा सा बोर्ड, गिव मी सम टाइम। Sir, it is sir, holes in banners are there to help like air to pass through it. हाँ, तो एयर कहाँ से आई? थोड़े सर थोड़े है क्या? ऐसे कट, ये बैनर है बहुत बड़ा, ये तुम हो, जो स्मोक ये करता तुम है। हो, और यहाँ पे लिखा हुआ iPhone 12, ठीक है, और यहाँ मस्त मस्त आईफोन्स बने ओह हुए हैं। माय गॉड। अभी जो कट मार्क्स हैं बोर्डिंग होर्डिंग में, ये कट मार्क्स हैं। ये कट मार्क्स क्यों बने हैं? Air to ताकि pass through it. सर जैसे यस, एयर पास अगर होता है। अगर एयर जोर से चल रही है ड्यू टू लेट्स से सम स्टॉर्म, साइक्लोन और थंडरिंग, सर ठीक तभी है, पूरा फट जाएगा। हाँ, सो दैट एयर कैन इजिली पास थ्रू। अगर इन कट मार्क्स को अलाउ नहीं करोगे तो क्या होगी होर्डिंग की बुरी हालत? दे विल सर टेयर अवे। हाथ से। सर जो जो Sir, कट्स लगे उससे बुरी air हालत हो would not जाएगी। be सर able to हाथ से हो pass, गया। hence the board हाँ, will fail. नॉट Or it हेंस would द be बोर्ड विल tear. फेल। सर हाथ से आप होके। सीधा बोलो, देखो देखो, अगर ये कट मार्क्स नहीं दोगे, सर हाथ से। सर हाथ से हो गया। मोर प्रेशर बढ़ जाएगा, मोर प्रेशर ऑफ विंड में। अब तुम बोलो क्या करेगी वो होर्डिंग को? सर मैं टीयर। सब बस Tear or सर टीयर। fail. मोर प्रेशर ऑफ विंड में टीयर। सब बस सर टाके एक्सप्लोजन। थोड़ी हैं जो बर्स्ट हो जाएंगे। में सर एक्सप्लोजन। Fail. फेल। सर एक्सप्लोड हो जाएगा सर एकदम। सब ब्रेक। पेज को ऐसे क्या करते हैं? टीयर करते सर हैं। टीयर। यस सर रिप। चलो, इट मे सर टीयर रेस्ट डाउन इन पीस रिप। द पोस्टर। सर हम रिप भी बोल सकते हैं। हाँ, रिप भी बोल सकते हो, सर रेस्ट इन पीस। या फिर होर्डिंग, ठीक है। मोर प्रेशर कब अप्लाई होगा? व्हेन देयर इज नो कट मार्क्स। और जब कट मार्क्स होंगे तो वो क्या अलाउ करेंगे विंड को इजिली उससे पास थ्रू। तो लेस प्रेशर के चलते जो हैंगिंग बैनर्स और होर्डिंग्स है ना, वो झेल पाएंगे। किसे झेल पाएंगे? विंड को। इस झेल पाने को बोलते हैं विथस्टैंड करना। क्या बोलते हैं? Withstand. So hanging banners and hoardings will be able to withstand the ओके सर। what? सर Wind एयर pressure, because holes are made in them, ठीक है। चलो आज मैं थोड़ा जल्दी छोड़ रहा हूँ, आप बाकी क्वेश्चंस खुद ट्राई करना एज होमवर्क। 6, 7, 8, सर बाय सर। 6, 7, 8 एंड 9, ठीक है। 8 और 9 तो वो है, क्या कहते हैं? MCQs. MCQs। चलो यहीं कर लेते हैं। Which of the following places unlikely to be affected by cyclone? चेन्नई, मंगलूर, Amrit. या फिर नहीं. अमृतसर है पूरी? Amritsar. सर पूरी अमृतसर। सर अमृतसर। सर पूरी। कॉज ये Amritsar. कोस्टल नहीं है, बाकी सारे Yes, sir. कोस्टल है। हाँ, 9th बताओ। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट बिलो इज करेक्ट? In winters, the wind flows from land to the ocean. विंटर के दौरान कौन ज्यादा गर्म हो जाता है? Sir, मतलब first one. कौन सी अगली वाली तो? एक मिनट, विंटर, एक मिनट, विंटर मतलब
साउथ वेस्ट नहीं, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट में लैंड से ओशियन, हाँ ये सही है, हमने डिस्कस किया था ना। विंटर सर इसमें सीजन, सिर्फ एक ही चूज करना है और भी कोई हो सकता है? ठीक है ये करेक्ट है, और देख लो और कोई है क्या सर स्टेटमेंट। ये साइक्लोन वाला समर में कह रहे लैंड से ओशियन, नहीं ये गलत है, गलत है। क्योंकि समर में ओशियन से लैंड की तरफ। सर ये सी वाला। और थर्ड है, a cyclone is formed by a very high pressure system with very high speed winds revolving around it. सर ये भी सही है। सर ये भी सही है। Cyclone, एक मिनट, is formed by a very high pressure system. नहीं ये गलत है, it's formed by a very low pressure system. Yes. Next है, the coastline of India is not vulnerable to cyclones. Is not vulnerable, ये गलत है, it is vulnerable, क्योंकि coastline is very prone to cyclones. Yes, So sir. only option A is सर correct. जहाँ पे सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं साइक्लोन के। ठीक है पल्लव, तुम सबसे पहले तुम जाओ, बाकी लोग ध्यान से सुनो। क्वेश्चन नंबर 6 and 7, it's your homework. Write it down, I mean complete, make sure you complete these 2 questions and send it to me. नेक्स्ट क्लास में नया चैप्टर करेंगे शुरू। बाय बाय, टेक केयर। Thank you, sir. ओके।